मैं भी आपकी तरह एक गृहस्थी आदमी हूँ। परिस्थितियों बस मुझे भी बीमारी आ गई। तो हमारे एक मित्र थे श्री राम दुबे, उन्होंने कहा कि आपको मार्केस की दशा है, मार्केस की दशा। मैंने कहा ये मार्केस क्या होता है? उसने कहा जी ये तो मतलब मौत होती है, मौत का नाम मार्केस। मैं दुबे जी सभी को आते, फिर मेरे को क्यों छोड़ेगी? वो कहने लगे जी हमारे इस विज्ञान में बचने के उपाय हैं। मैंने कहा क्या है? कहने लगे महामृत्युंजय का जप करो। वो बड़ा अजीब कर्म कांड था। मैंने कहा दुबे जी अपने से तो ये होगा नहीं, आने दो आपके मार्केस को। वो कहने लगे एक और उपाय है। मैंने कहा क्या है? गायत्री मंत्र, वो जप लूंगा। तो उनसे अक्टूबर 68 में मैंने आराधना की थी, 68 में, और 1 जनवरी को 1.25 लाख पूरे हो गए, सिद्धि हो गई। अब आदत बस लेटा तो रहा तो ध्यान लग गया। क्या देखता हूँ कि मेरा ये सारा बॉडी जो है ना डिवाइन फॉर्म में बदल गई। हड्डी तो दिखी नहीं, मतलब हार्ट और लीवर तिल्ली किडनी कुछ भी नहीं दिखे। मैं पहले पहले प्रोबेशनर मेल नर्स था बीकानेर, फिर यहाँ जोधपुर ट्रांसफर कर दिया, वहाँ के नर्सेज रखा, तो मैं यहाँ जालब बावड़ी पर रहा कुछ दिन, फिर रेल की नौकरी गई, छोड़ के चला गया। तो मैंने कहा ये अंग कहाँ गए? दिखता तो बाहर है, ये अंदर दिख रहा। फिर अचानक एक भौरे की गुंजन सुनाई दी पेट में, जैसे काला भौरा होता। मैंने कंसंट्रेट किया तो नाभि से आवाज आ रही है और गायत्री मंत्र की आ रही है। तो ये एजपा शुरू हो गया। फिर बीकानेर कई पुष्कर लोग पता लगा, तो वो तो पंडित है, पूछना है क्या हुआ? मैंने कहा ऐसा हुआ। कहने लगे हम कैसे, वैसे तांत्रिक प्रयोग करो तो बहुत धन देंगे, हमारे भला हो जाएगा आपके साथ। पहले तो मैंने समझा कौन देगा पैसा इस युग में। फिर 2-3 बैच आए, उन्होंने जो डिटेल से बताया तो मेरे समझ में आ गया गड़बड़ तो हो गई। मुझे परिवर्तन आने लग गया, अंदर से महसूस हुआ। तो मैंने पंडित जी ये तो सोना दूं और लोहा लेने वाली बात है, मेरे भाग में नहीं लिखा, आप जाओ। फिर एक सर्टिफिकेट दे के गए, ये जाट है, इसके अकल में नहीं आएगा। तो भाई आज तक तो भगवान ने कितना साल हो गए, 69 से शुरू कर रहा हूँ और दे रहा हूँ, निःशुल्क दे रहा हूँ। तो अब मैं आपको मंत्र बता दूं, आप उसको खुला बता सकते हो जिसको चाहो। अब ये लाइव हो गया, पूरे आपके रिश्तेदारों को बताइए जो मैं अभी बता रहा हूँ, इसमें आप कोई रोक नहीं है। हर जाति के लोगों को बताइए। वेस्ट में आपके कोई लोग हैं तो उनको लिख के भेज दीजिए। अभी दीक्षा के पेपर आपको बन जाएंगे। एक छोटा सा शब्द है, बीज मंत्र है। बीज मंत्र इसलिए कहा है इसको कि बरगद के पेड़ का बीज राई के दाने जितना 1 किलोमीटर फैलेगा, उस बीज में दिखता है क्या? तो ये कै आधा लय में मिला हुआ, बड़ी ही की मात्रा और बिंदी, उसको बोलते हैं क्लिंग। कई लोग क्लीम मैं बोलते, क्लीम मैं नहीं, क्लिंग। अंग अंग बोलो, आप अभी बोलो अंग तो यहाँ स्ट्रोक लगेगा, अंग यहाँ स्ट्रोक लगा। तो उसको जपने के लिए हमारे संतों ने उसको जपाया, बताया क्लिंग क्रिएशन क्लिंग, क्लिंग क्रिएशन क्लिंग, क्लिंग क्रिएशन क्लिंग। एक दो कबीर ने कहा, कबीरा धारा आगम की सतगुरु दिए लिखा है, उल्टता ही पड़ी है सजा। धारा को उल्ट को तो राधा हो गया, उल्टता ही पड़ी है सदा, स्वामी संग लगाए। और उसने भी ये कहा कि राधा और कृष्ण का नाम ही जपो। तो अब आप जपो क्लिंग कृष्ण क्लिंग, क्लिंग कृष्ण क्लिंग, क्लिंग कृष्ण क्लिंग। खिचड़ी भी लगेगी। अब ये पर्चे बांट देते हैं आपको छोरे, पर्चा कोई देख ले, आप बात नहीं। आप सबको कह सकते हो कि ये जपो क्लिंग कृष्ण क्लिंग क्लिंग। आप जपो, आप खुद कह दो। आप जब बताओगे तो मुझसे जुड़ जाओगे ना।
आप नहीं फिर मैं बोलूंगा। 500 लड़के को दे दो।